ऑलमोस्ट क्लिनिक में डेली बेसिस पे 1 से 2 पेशेंट लाजमी प्रेजेंट कर रहे हैं जो गला खराब यानी फेरेंजाइटिस के साथ आ रहे हैं। नाम मेडिकल नाम याद करने की जरूरत नहीं है, फेरेंजाइटिस के साथ आ रहे हैं और सेम कंप्लेंट होती है कि डॉक्टर साहब मुझे गला खराब हुआ, गला खराब होने के बाद खांसी शुरू हुई, बलगम पैदा होनी शुरू हुई, बलगम नीचे जानी शुरू हुई, बलगम नीचे जाके गाढ़ी होनी शुरू हुई, अब उसका रंग पीला हो गया है या ग्रीन हो गया है और बुखार भी चढ़ना शुरू हो गया है, यानी कि पेशेंट को लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन शुरू हो गया है, यानी कि फेफड़ों के ऊपर इन्फेक्शन शुरू हो गया है, बाद में जो कि नमूनिया की शक्ल इख्तियार कर जाएगा और फिर उसको इंजेक्शन लगेंगे एंटीबायोटिक के वेन में या वो गोलियां खाएगा एंटीबायोटिक की, जिससे काम ज्यादा खराब हो गया।